जय हिंद साथियों। तो आइए एक एनटीपीसी का क्वेश्चन करते हैं। व्हाट इज़ 25% ऑफ 240? सॉल्व करते हैं इसका। 240 का 25% कितना होगा? तो 25 अपॉन 100 इंटू 240। तो ये हो गया, 0 से 0 कैंसिल, 2 5 जा 10 और 5 5 जा 25, 2 से हो गया 12 और 12 5 जा 60। इस तरह से 25% कितना हो जाएगा? 60। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? ए राइट ऑप्शन है। इस तरह से वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।